एलईडी टेस्टर के ज़रिए हम अब अपनी बार को चेक करेंगे। पहले हम पॉजिटिव प्रो और नेगेटिव प्रो को एलईडी बार पर रखेंगे। अब देखें ये एलईडीज ऑन हो चुकी हैं और तमाम की तमाम बार की एलईडीज ऑन हो चुकी हैं, मगर क्या ये फॉल्ट में है या ओके है? तो जो रीडिंग है हमारी वो स्टेबल नहीं है, इसका मतलब कि ये फॉल्ट में है। सीरीज कनेक्शन में पहली बार के साथ हम पॉजिटिव को कनेक्ट करेंगे, दूसरी बार के फिर नेगेटिव को कनेक्ट करेंगे, फिर दूसरी बार के पॉजिटिव को हम तीसरी बार के नेगेटिव से कनेक्ट करेंगे और तीसरी बार का पॉजिटिव और पहली बार का नेगेटिव ये मेन नेगेटिव और पॉजिटिव होंगे। तो इस तरह ये सीरीज कनेक्शन जो है होता है, जिससे हमारे तमाम एलईडीज़ की तीनों बार्स ऑन होंगी।
ना।